हे गाइस अगेन आई कम बैक। दोस्तों आज के वीडियो में मैं अनबॉक्स करूंगा सैमसंग के फास्ट चार्जर को, जो कि हमें दे रहा है 15 वाट का फास्ट चार्जिंग। तो बने रहिए हमारे साथ, मैं आपके लिए ऐसे अमेजिंग वीडियोस लाता रहता हूं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप अपने स्मार्टफोन के लिए लेना चाह रहे हैं एक फास्ट चार्जिंग, तो मैं आपको बता दूं सैमसंग का ये 15 वाट का चार्जर आपके फ़ोन के लिए सबसे बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये जो चार्जर है काफ़ी फास्ट चार्जिंग आपको प्रोवाइड करता है। चलिए मैं इस चार्जर को अनबॉक्स करूंगा आपके सामने और देखता हूं मुझे इसमें क्या क्या मिलते हैं और हमें क्या क्या आउटपुट मिलता है। सो ये हमारा चार्जर, एक सेकंड में आपको फोकस करके दिखा दे रहा हूँ, आप देख पा रहे होंगे। सो बैक साइड से भी आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। हम करेंगे इस बॉक्स को अनबॉक्स और आपको दिखाएंगे इसके साथ साथ हमें क्या मिलता है। इसके साथ चार्जर ही मिलेगा और एक इसका डेटा केबल मिलेगा। मैं बता दूं तो ये जो हमारी चार्जिंग है 15 वाट की सैमसंग की, ये हमें देती है टाइप सी चार्जिंग। तो चलिए बॉक्स को हम अनबॉक्स करते हैं, दिखाते हैं आपको इसके साथ क्या क्या हमें मिलता है। यहाँ पे हमें लिखा हुआ है फास्ट चार्जिंग 15 वाट, आप देख ही सकते हैं। और ये सैमसंग का हमें चार्जर मिल रहा है और देख रहे हैं आप यहाँ पे सैमसंग लिखा हुआ है। और बैक साइड से मैं आपको एक बार इसे दिखा दे रहा हूँ इसकी प्राइस क्या हमें मिल जाती है। इसकी प्राइस हमें पड़ गई है 1190 फाइनली। सो बॉक्स को करेंगे हम ओपन। तो साइड से हम इसे ओपन करेंगे। ओपन करने वाला हूं और आप यहां से देख पा रहे होंगे। सो देख सकते हैं इसके साथ ये जो हमें सैमसंग का चार्जर मिला हुआ है। आपको जो है आउटपुट वोल्टेज दिखा दे रहा हूं, इस पर हमें कितना कितना मिलता है आप देख सकते हैं। 2 एम्पियर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। फिर फास्ट चार्जिंग भी लिखा हुआ है। इसके साथ हमें इसका टाइप सी का चार्जिंग मिल जाता है, आप देख सकते हैं। तो एक सेकंड में आपको जो है अपने मोबाइल से कनेक्ट करके इसको दिखा दे रहा हूँ। टाइप सी ये जो दिया हुआ है आप देख सकते हैं, मेरे मोबाइल में भी टाइप सी दिया गया। मैं इसमें एंटर कर देता हूँ, आप देख सकते हैं टाइप सी चार्जिंग लगी हुई है इसमें। और तो फाइनली फ्रेंड्स मैंने इसे अनबॉक्स कर दिया, आप देख सकते हैं। तो इसमें मुझे इसके साथ कुछ खास मिला नहीं है। मैं आपको बता दूं ये जो चार्जिंग आपको मिल रही है ये 15 वाट की चार्जिंग है, 4000 mAh की बैटरी है। तो आई थिंक 1.5 घंटे के अंदर फुल बैटरी चार्ज हो जाएगी आपकी इस चार्जर। बता दूं अगर ये चार्जर आपको पसंद आया हो और आप इस चार्जर को परचेस करना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से जाके परचेस कर सकते हैं। तो बस वीडियो करेंगे यहीं पे एंड, और वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर करिएगा।